देख रहे हैं ये आमस दरभंगा एक्सप्रेसवे का पार्ट है। ये बिहार का पहला ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट है जो गया से दरभंगा तक कनेक्ट करेगा और यहाँ बागमती रिवर के ऊपर एक मेजर ब्रिज बनाया जा रहा है। इस पूरे स्ट्रक्चर में लगेंगे मल्टीपल स्पैन्स जिनका यूज़ रिवर क्रॉसिंग के लिए होगा। इसके साथ यहाँ एक फ्लाईओवर सेक्शन भी बन रहा है क्योंकि नीचे से लोकल रोड क्रॉस करता है। अभी आप जो सर्कुलर फाउंडेशंस देख रहे हैं यही आगे चलकर इस ब्रिज के पियर्स का बेस बनेंगे। आने वाले समय में यहाँ गर्डर लॉन्चिंग और डेक स्लैब कास्टिंग के बाद एक मैसिव ब्रिज तैयार होगा। जब ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा तो गया से दरभंगा की कनेक्टिविटी काफ़ी फास्ट और स्मूथ हो जाएगी। फॉलो फॉर मोर सच अपडेट्स।